गांव की दोपहर अपनी रफ्तार से ढल रही थी। हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी और कहीं दूर से बैलों की घंटियों की धीमी आवाज आ रही थी। सूरज अब आसमान के कोने में जा बैठा था, जैसे किसी बच्चे ने खेलते खेलते थक कर मां की गोद में सिर रख दिया हो। सविता ने अपने दोनों हाथों से आंचल समेटा और आंगन के बीच रखे मिट्टी के घड़े से पानी निकालकर अपने माथे पर छींटे मारे। वाह, क्या ठंडक है! उसने आंखें मूंद लीं। पास में तुलसी चौरा के पास खड़ा मोहन हौले से मुस्कुराया। दिन भर तुम थक जाती हो सविता, जरा आराम भी किया करो। सविता ने हल्की मुस्कान के साथ कहा, तुम्हारे बिना तो सब काम अधूरा लगता है मोहन। तुम खेत में रहो तो घर सूना लगता है। मोहन ने उसकी ओर देखा। वही पुरानी सादगी, वही साड़ी का पल्लू जो हमेशा आधा सिर ढके रहता था, और वही मुस्कान जिसमें पूरे दिन की थकान भी सुंदर लगती थी। गांव में बिजली दिन में नहीं रहती थी, बस शाम के बाद ही आती थी। इसीलिए सविता ने जल्दी जल्दी चूल्हे में आग जलाई, दाल चढ़ाई और बाजरे की रोटियां बेलने लगी। मोहन वहीं पास की चारपाई पर बैठा, हाथ में लोटा लिए, हौले हौले पानी पी रहा था। आज खेत में बहुत काम था। हाँ, सिंचाई करनी पड़ी। नहर का पानी देर से आया। थोड़ा थक गए लगते हो। थोड़ा नहीं, तुम्हें देखकर थकान उड़ गई। सविता हंसी और फिर चूल्हे पर रखी तवा पर रोटी पलटने लगी। मोहन उसे देखता रहा, जैसे हर दिन की यही शाम उसका सबसे प्यारा हिस्सा हो। हवा में घी की खुशबू फैल गई। मोहन उठा और धीरे से उसके पास गया। रोटी बेलती सविता के कंधे पर हाथ रखा। सविता झट से मुस्कुरा दी। कोई देख लेगा। देख ले, अपना घर है, अपना प्यार है, मोहन ने धीरे से कहा। सविता की आंखों में एक चमक थी, जैसे सालों का साथ हर नजर में सिमटा हो। वो दोनों आंगन में चारपाई पर बैठे, साथ खाना खाया। आसमान में तारे झिलमिला रहे थे। मोहन ने अपनी थाली नीचे रखी और सविता की उंगलियां धीरे से थाम लीं। सविता, हम तुम्हारे बिना ये घर, ये शाम, कुछ नहीं। सविता कुछ पल चुप रही, फिर बोली, तुम्हारे बिना भी तो मैं अधूरी हूं मोहन। ये सांसें, ये दिन, सब तुम्हारे नाम हैं। चारों ओर सन्नाटा था, बस पास की झाड़ियों में झींगुरों की आवाजें और कभी कभार हवा के झोंके में हिलती तुलसी की पत्तियां। सविता ने अपना सिर मोहन के कंधे पर टिका दिया। उनकी सांसें एक लय में थीं, जैसे दोनों एक दूसरे की धड़कनें सुन रहे हों। सविता ने कहा, कभी कभी सोचती हूं, अगर शहर में रहते तो शायद ऐसे पल नहीं मिलते। हाँ, मोहन बोला, वहां तो समय ही नहीं होता। यहां हर सांझ तुम्हारे साथ है, यही सबसे बड़ी दौलत है। सविता मुस्कुराई। आसमान में चांद धीरे धीरे ऊपर चढ़ आया था और उसकी रोशनी में दोनों के चेहरे चमक रहे थे, जैसे कोई अधूरी कविता अपनी आखिरी पंक्ति पा गई हो। रात पूरी तरह उतर आई थी। गांव की गलियां अब शांत थीं। कहीं कहीं किसी घर से लोरी की आवाज आ रही थी और कहीं दूर तालाब के पास मेंढकों की टर्र टर्र चल रही थी। सविता ने आंगन में बिछी चारपाई पर पतली सी चादर बिछाई और मोहन से बोली, चलो, अब थोड़ा आराम कर लो, दिन भर थक गए हो। मोहन ने मुस्कुराकर कहा, आराम तो तुम्हारे पास बैठने में ही मिलता है। सविता झेंप गई और बोली, बस भी करो, गांव में दीवारों के भी कान होते हैं। दोनों हंस पड़े। फिर सविता ने दिया बुझाया और चांदनी की सफेद रोशनी पूरे आंगन में बिखर गई। उनके चेहरे उस चांदनी में ऐसे चमक रहे थे, जैसे किसी पुराने गीत की धुन धीरे धीरे गूंज रही हो। मोहन ने आसमान की ओर देखा। देखो सविता, वो तारा, वही जो हमेशा सबसे पहले दिखता है। हाँ, मेरी माँ कहा करती थी, वो तारा अपने प्यारे का संकेत होता है। तो फिर वो मेरा तारा है, मोहन ने हंसते हुए कहा। सविता ने उसकी ओर देखा, फिर बोली, तुम्हें मालूम है, जब शादी के बाद पहली बार यहां आई थी तो मुझे डर लगता था। क्यों? सब नया था, लोग, घर, खेती, आंग, बस तुम ही थे जो अपने लगते थे। मोहन ने उसका हाथ पकड़ा। अब भी मैं हूं ना। अब तो तुमसे ज्यादा कोई नहीं, तुम ही मेरा घर हो मोहन। एक पल के लिए दोनों चुप हो गए। हवा में हल्की ठंडक थी। मोहन ने चारपाई से उठकर पास रखा एक पतला ऊनी कपड़ा उठाया और सविता के कंधों पर रख दिया। सविता ने उसकी ओर देखा, मुस्कुराई। तुम हमेशा ऐसे ही ख्याल रखते हो। ख्याल नहीं, तुम्हें देखना ही मेरा सुकून है।
चांदनी में सविता का चेहरा दमक रहा था। उसकी आंखों में शर्म और प्यार दोनों झलक रहे थे। वो धीरे से बोली, कभी कभी लगता है ये पल यहीं रुक जाए। अगर मैं कहूं, ये पल कभी खत्म नहीं होते, बस याद बनकर हमारे साथ रहते हैं। सविता ने सिर झुका लिया, फिर धीरे से बोली, तो फिर आज की ये रात यादों में सहेज लो मोहन। हर धड़कन में सविता। हवा थोड़ी तेज चली, तुलसी चौरे का दिया बुझ गया। सविता ने उसकी लौ फिर से जलाने के लिए उठना चाहा, मगर मोहन ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। रहने दो, आज चांद की रोशनी ही काफी है। सविता ने उसकी ओर देखा और उसके होंठों पर मुस्कान खेल गई। वो दोनों वहीं बैठ गए, बिना किसी शब्द के, बस एक दूसरे की आंखों में झांकते हुए। वक़्त थम सा गया था। झिंगुरों की आवाजें अब धीमी पड़ चुकी थीं। बस आसमान, चांदनी और दो धड़कनों की खामोश गूंज। सुबह की पहली किरण और एक अनकही चाहत। रात कब ढली, दोनों को पता ही नहीं चला। बातें करते करते एक दूसरे के कंधे से टिके हुए। कब नींद ने उन्हें अपनी गोद में ले लिया, जैसे चांदनी ने ही उन्हें सुला दिया हो। सुबह की पहली किरण जब आंगन में उतरी, तो मुर्गे की बांग के साथ गांव जाग उठा। कहीं से चक्की की आवाज, कहीं से बर्तनों की खनक और कहीं से बच्चों की खिलखिलाहट आने लगी। सविता की आंख खुली तो उसने देखा, उसका सिर अभी भी मोहन के कंधे पर टिका था। वो हल्के से मुस्कुराई। मोहन अभी सो रहा था। उसके चेहरे पर रात की शांति बाकी थी। सविता ने धीरे से उसका माथा देखा। धूप की हल्की रेखा उस पर पड़ रही थी। उसने मन ही मन सोचा, ये आदमी सिर्फ मेरा पति नहीं, मेरा सुकून है। वो उठने लगी, तभी मोहन ने आंखें खोले बिना उसका हाथ पकड़ लिया। इतनी सुबह कहाँ जा रही हो? सविता चौंकी। जाग गए? जब तुम दूर होती हो, नींद अपने आप खुल जाती है। सविता हल्के से हंसी। गांव जाग गया है, काम भी तो है। मोहन ने आंखें खोलकर उसकी तरफ देखा। सुबह की रोशनी में सविता का चेहरा और भी निखर आया था। काम तो हर दिन रहेगा, पर ये पल? सविता कुछ पल उसे देखती रही, फिर बोली, तुम भी ना सुबह सुबह कितनी मीठी बातें करते हो। मोहन उठकर बैठ गया। मीठी बातें नहीं, सच्ची बातें। तुम हो तो हर सुबह खास है। आंगन में हल्की ठंडी हवा चल रही थी। पास की नीम की डालियां हिल रही थीं। सविता रसोई की ओर बढ़ी, पर इस बार उसके कदमों में एक अलग सी लय थी, जैसे दिल में कोई धुन बज रही हो। चूल्हे की आंच और दिल की गर्माहट। सविता ने चूल्हा जलाया। लकड़ियों से उठता धुआं सुबह की धूप में घुल गया। मोहन भी अंदर आ गया। आज चाय मैं बनाऊं? सविता ने आश्चर्य से देखा। तुम? हाँ, कभी कभी पति को भी हक होता है सेवा करने का। सविता मुस्कुरा दी। मोहन ने पानी चढ़ाया, अदरक कूटी और चाय बनाते हुए बार बार उसकी तरफ देखता रहा। इतना क्या देख रहे हो? सोच रहा हूं, तुम्हें देखकर दिल क्यों हर दिन नया सा लगता है। सविता ने नजरें झुका ली। उसके गालों पर हल्की लाली उतर आई। चाय बन गई। दोनों आंगन में बैठे मिट्टी के कुल्हड़ में चाय की भाप उठ रही थी। मोहन, हम अगर कभी वक्त हमें कहीं दूर ले जाए, शहर या किसी और जगह, तो क्या ये सब याद रहेगा? मोहन ने कुल्हड़ नीचे रखा। जगह बदल सकती है, पर जो दिल में बसता है वो नहीं बदलता। ये आंगन, ये सुबह, ये तुम्हारी मुस्कान, सब यहीं रहेंगे। सविता की आंखें चमक उठीं। खेत की राह कुछ देर बाद दोनों साथ खेत की ओर चल पड़े। गांव की पगडंडी पर ओस की बूंदें चमक रही थीं। सरसों के फूलों पर सूरज की रोशनी गिर रही थी। चलते चलते मोहन ने धीरे से कहा, सविता, एक बात कहूं? कहो। तुम्हारे साथ चलते हुए लगता है जैसे पूरी दुनिया सही जगह पर है। सविता ने कदम धीमे कर दिए। तुम्हारे साथ चलना ही मेरी दुनिया है। दोनों के बीच कोई बनावटीपन नहीं था, न बड़े वादे, न ऊंचे शब्द, बस सादा सच्चा प्यार। खेत के किनारे पहुंचकर मोहन ने दूर तक फैली हरियाली दिखाई। ये देखो, जैसे ये खेत हमारी मेहनत से हरे हैं, वैसे ही हमारा घर तुम्हारी वजह से रोशन है। सविता ने उसकी ओर देखा। उसकी आंखों में गर्व और अपनापन था। एक छोटा सा मोड़, अचानक हल्की हवा चली। सविता का पल्लू उड़कर मोहन के चेहरे से टकराया। दोनों हंस पड़े। मोहन ने धीरे से उसका पल्लू संभाला और बोला, कभी कभी लगता है जिंदगी बस ऐसे ही चलती रहे, बिना किसी जल्दबाजी के।
सविता ने आकाश की ओर देखा। आज का दिन कुछ अलग सा लग रहा है। क्यों? पता नहीं, बस दिल कह रहा है, ये 1 घंटा, ये सुबह हम हमेशा याद रखेंगे। मोहन ने उसका हाथ थाम लिया। तो फिर आज का ये 1 घंटा सिर्फ हमारा रहेगा। दोनों खेत के बीच खड़े थे। चारों तरफ हरियाली, ऊपर खुला आसमान और दिलों में सुकून। वो एक दूसरे को देख रहे थे, जैसे बिना शब्दों के सब कह दिया हो। वो 1 घंटा जो जिंदगी बन गया। खेतों के बीच खड़े मोहन और सविता कुछ पल यूं ही चुप रहे। हवा सरसों के फूलों को हिला रही थी, जैसे प्रकृति भी उनके साथ मुस्कुरा रही हो। मोहन ने जेब में हाथ डाला और धीरे से कुछ बाहर निकाला। सविता, आंखें बंद करो। सविता हल्के से हंसी। अब क्या शरारत है? बस भरोसा रखो। उसने आंखें बंद कर ली। मोहन ने उसके हाथों को अपने हाथों में लिया और उसकी हथेली पर एक छोटी सी चांदी की पायल रख दी। अब खोलो। सविता ने आंखें खोलीं। उसकी हथेली में चमकती छोटी सी पायल थी। बहुत महंगी नहीं, पर दिल से खरीदी हुई। उसकी आंखें भर आईं। ये मेरे लिए? हाँ, कल हाट में गया था। देखा तो लगा ये तुम्हारे कदमों की आवाज जैसी है, हल्की मीठी। सविता कुछ बोल नहीं पाई। उसने बस पायल को अपने सीने से लगा लिया। मोहन, मुझे तो तुम्हारा साथ ही काफी है। मोहन मुस्कुराया। साथ तो रहेगा ही। ये बस उस साथ की एक छोटी सी निशानी है। सविता वहीं खेत के किनारे बैठ गई और पायल अपने पांव में पहन ली। जब वह खड़ी हुई तो उसकी चाल में हल्की सी छनक थी, जैसे उस 1 घंटे की याद अब हर कदम के साथ बजेगी। लौटते कदम, गहराता एहसास, सूरज अब थोड़ा ऊपर चढ़ता आया था। दोनों वापस घर की ओर चल पड़े। रास्ते में सविता बोली, आज का ये 1 घंटा पता नहीं क्यों दिल में बस गया। मोहन ने जवाब दिया, क्योंकि आज हमने जल्दी नहीं की, बस साथ रहे। गांव की पगडंडी पर चलते हुए उनकी परछाइयां लंबी हो गई थीं। सविता ने धीमे से कहा, लोग कहते हैं शादी के बाद प्यार कम हो जाता है। मोहन रुक गया। उसने सविता की तरफ देखा। प्यार कम नहीं होता, बस लोग उसे महसूस करना छोड़ देते हैं। अगर हर दिन 1 घंटा भी ऐसे साथ बिताया जाए तो प्यार कभी पुराना नहीं होता। सविता मुस्कुरा दी। उसने धीरे से उसका हाथ पकड़ लिया। फिर वहीं आंगन, जब वे घर पहुंचे तो आंगन में वहीं सुबह की रोशनी फैली थी। तुलसी के पत्तों पर अभी भी ओस की बूंदें चमक रही थीं। सविता ने घर के अंदर कदम रखा। पायल की हल्की छनक गूंजी। मोहन ने कहा, सुना? ये आवाज बता रही है कि ये घर जिंदा है। सविता ने मुस्कुराकर कहा, ये घर नहीं, हमारा प्यार जिंदा है। दोनों आंगन की चारपाई पर बैठ गए। ना कोई बड़ी बात, ना कोई भारी वादा, बस एक दूसरे के पास होने का सुकून। आखिरी पंक्तियां, वो 1 घंटा जिसमें ना कोई दुनिया की चिंता थी, ना समय की जल्दी। बस मिट्टी की खुशबू, सरसों के खेत, चांदनी की रात और सुबह की चाय। और दो दिल जो सालों बाद भी वैसे ही धड़क रहे थे, जैसे पहली बार साथ बैठे हों। सविता ने धीरे से कहा, अगर जिंदगी फिर से शुरू करनी हो तो मैं फिर तुम्हें ही चुनूंगी। मोहन ने उसकी आंखों में देखते हुए जवाब दिया, और मैं हर जन्म में तुम्हारा इंतजार करूंगा। हवा फिर से चली। तुलसी की पत्तियां हिलीं। और उस आंगन में, उस छोटे से गांव में, प्यार ने एक बार फिर चुपचाप अपनी जगह बना ली। समाप्त।